जय जगन्नाथ। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं एक बोट का एक हेडफोन मंगाया था फ्लिपकार्ट से। वो जो आज मुझे दे के गया डिलीवरी होके हुआ था, और इसका पैकिंग मुझे ठीक नहीं लग रहा था। फिर भी मैं इसको थोड़ा पहले से खोल के रखा था, फिर पूरी तरह से खोल रहा हूँ। देखते हैं इसमें क्या निकल रहा है। देखो, इसमें पहले बिल आ रहा है। इसको डिस्काउंट होकर मुझे 964 रुपीज़ में मिला। और देखते हैं इसमें क्या निकल रहा है। ये उसका मेन बॉक्स निकल रहा है बूट का। ये नेक ब्लूटूथ लिखा है, रॉकर्स वायरलेस ब्लूटूथ हेडसेट। देखो, ये कुछ लिखा है, क्या क्या इसमें है। और बूट का लोगो है। ये इसका बूट का ब्लूटूथ। चलो इसको निकालता है, इसमें क्या क्या निकलता है देखते हैं। इसमें USB कॉर्ड चार्जिंग करने के लिए निकला। और ये बूट का चेन्नई सुपर किंग का स्पॉन्सर इसमें है। और छोड़ो, इसको मेन देखते हैं। ये बूट का नेक बैंड वायरलेस हेडफोन है। और इसमें देखो 3 बटन दिया गया है। एक वॉल्यूम बढ़ाने के लिए, कमाने के लिए, एक ऑन करने के लिए और ऑफ करने के लिए मिडिल में बटन दिया है। और ये देखो, इसका स्टाइल में मिल रहा है। ये बूट का लोगो है। ये कान में फिर घुस के रहता है, फिर निकलता नहीं है। निकलने का जो प्रॉब्लम होता है इसमें नहीं होगा। और ये पूरा ब्लूटूथ है। चलो इसको निकालते हैं, इसमें देखते हैं क्या क्या गाइड्स दिया है, क्या क्या लिखा है इसमें देखते हैं। ये USB कॉर्ड जो चार्जिंग करता है। और ये कुछ गाइड वगैरह दिया है। और इसमें कुछ लिखा है कैसे यूज़ करना है, क्या क्या इसमें दिया गया है। कुछ सब लिखा है, पॉइंट वाइज लिखा है। और ये बूट का स्पॉन्सर जो चेन्नई सुपर किंग कर रहा है। और इसका 1 ईयर वारंटी वाला कार्ड इसमें आता है, जो 1 ईयर वारंटी रहता है इसमें ब्लूटूथ में। और इसमें बुक्स, एक्स्ट्रा बुक्स दिया है। इसका साउंड मैंने ट्राई किया था, बहुत अच्छा बास आ रहा है। और ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। ये अच्छा साउंड, मैंने साउंड भी सुना।